हेलो, मेरा नाम संदीपन चटर्जी। मैं एक्चुअली कोविड पॉजिटिव था, तो बहुत बुखार आया था एंड इट वाज वेरी टफ फॉर मी। तो मैंने कंसल्ट किया डॉक्टर विश्वरूप के साथ एंड ग्रेवर्धन जी ने असिस्ट किया उनके टीम से। तो वट एवर गाइडेंस ही हैज़ गिवन आई फॉलोड एंड आई एम एब्सोल्युटली फाइन नाउ। So the guidance that he has given was completely without medicines and it was completely based on fruits and vegetables. तो उनका गाइडेंस एक हफ्ता फॉलो करने के बाद ही मेरा बुखार उतर गया एंड आई एम फीलिंग वेरी रिलीव्ड एंड वेरी ग्रेट नाउ। थैंक यू। अगर आपको मेरे बताए हुए DIP डाइट, नाइस प्रोटोकॉल या पोस्चरल मेडिसिन से कभी कोई लाभ मिला है और अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप अपना एक वीडियो टेस्टिमोनियल मुझे व्हाट्सएप कीजिए 9871186229 पर। धन्यवाद।